ऑनलाइन होम्योपैथी सेवा में आपका स्वागत है। सबसे पहले आप हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को जरूर दबाएं। हेलो फ्रेंड्स, आई एम डॉक्टर मुकेश कुमार यादव, होम्योपैथिक फिजिशियन। आपका अपना चैनल ऑनलाइन होम्योपैथिक सेवा। दोस्तों, हम आज बात करेंगे व्होपिंग कफ के बारे में। व्होपिंग कफ के बारे में अगर आपको भी चल रहे हैं बिना रुके खांसी या आ रहे हैं ढेर सारा कफ, तो ये काली खांसी मतलब व्होपिंग कफ का सिम्टम्स हो सकता है। अगर इसका ट्रीटमेंट सही समय पर नहीं हुआ तो काफ़ी कॉम्प्लिकेशन कर सकता है। तो चलिए जानते हैं कि क्या है काली खांसी यानी कि व्होपिंग कफ, कैसे ये होता है, क्या है इसका कॉम्प्लिकेशन और इसका ट्रीटमेंट। तो दोस्तों, जैसे व्होपिंग कफ जैसे कि काली खांसी कहते हैं, वो एक तरह की बैक्टीरियल इन्फेक्शन है। बैक्टीरियल इन्फेक्शन है यानी कि बैक्टीरिया के द्वारा होने वाला इन्फेक्शन। बैक्टीरिया क्या करते हैं, मेरे गले में जाकर इन्फेक्शन शुरू करते हैं, यानी कि गले में स्टार्ट करते हैं। धीरे धीरे पूरे विंडोज पाइप जो छोटा सा होता है कवर कर लेता है और लंग्स तक पहुंच जाते हैं। इनके इन्फेक्शन की वजह से क्या होता है कि ये टॉक्सिन रिलीज करते हैं, और दूसरी चीज कि उस टॉक्सिन की वजह से कफ एक्यूमुलेट हो जाता है, यानी कि बहुत सारा कफ जमा हो जाता है हमारी विंड्स पाइप के अंदर और लंग्स तक फैल जाता है। इससे क्या होता है कि बहुत तेज खांसी चलने लगता है, क्योंकि वो कफ बाहर निकालना चाहता है और वो ब्लॉकेज करना चाहता है, जिसकी वजह से बार बार खांसी होता है। वो चाहता है कि खांसी बाहर निकाल दिए। खांसी बाहर नहीं निकलने की वजह से सांस लेने में बहुत दिक्कत होता है, जिसकी वजह से खांसते रह जाते हैं, जिसके कारण फेस कई बार नीला पड़ जाता है। इसका कारण है कि कई बार ऑक्सीजन डिफिशियंसी हो जाता है, जिसके कारण कई बच्चे की डेथ भी हो जाता है, क्योंकि छोटी सी वेंट्स पाइप होती है और उसमें म्यूकस भर जाता है, जिसके कारण सांस लेने में बहुत दिक्कत होता है। तो हम पता कैसे करें कि काली खांसी यानी कि व्होपिंग कफ या नॉर्मल वायरल इन्फेक्शन है। जैसे कि नॉर्मल वायरल इन्फेक्शन 1 से 2 सप्ताह में आसानी से ठीक हो जाता है, वहीं की व्होपिंग कफ का जो सिलसिला होता है वो लंबा समय तक चलता है। जैसे कि आज कम तो कल ज़्यादा, फिर परसों उससे ज़्यादा। इसका सिलसिला लंबा समय तक चलता रहता है। इसका ट्रीटमेंट अगर सही समय पर न किया जाए और सही समय के साथ इसका ट्रीटमेंट लंबा समय तक चलता है। तो दोस्तों, हम जैसे कुछ ट्रीटमेंट बताएंगे होम्योपैथिक ट्रीटमेंट, जैसे कि एकोनाइट नेपालिस, एकोनाइट 30, जो कोई सडनली डिजीज जैसे कि हाल फिलहाल में ही हुआ हो या काफ़ी बेचैनी हो, तो ये एकोनाइट नेपालिस अच्छा काम करता है। दूसरा मेडिसिन बताएंगे काली बैकरो। जब मॉर्निंग के समय में कफ ज़्यादा हो, यानी कि खांसी बहुत ज़्यादा हो और काफ़ी ज़्यादा बनता भी हो, तो उसमें काली बैकरो अच्छा काम करता है। तीसरा मेडिसिन बताएंगे दोस्तों डोरोसेरा 30। जैसे कि खांसी बहुत तीव्र गति से हो, पेशेंट को सांस लेने में दिक्कत हो, खांसते समय दम फूलने लगता हो, पेट अंदर की ओर खींचता हो, उसमें डोरोसेरा अच्छा काम करता है। चौथा मेडिसिन बताएंगे दोस्तों बेलाडोना। बेलाडोना के पेशेंट को हेडेक होता है, हेडेक के साथ फेस एकदम रेड हो जाएगा, मतलब लाल पड़ जाएगा, उसमें बेलाडोना अच्छा काम करता है। पांचवा मेडिसिन बताएंगे दोस्तों एंटीन क्रूड। सीने में एकदम कफ भर जाएगा, जिससे कि बलगम कहते हैं, भर जाएगा, घर की आवाज़ आएगा, सांस लेने में बहुत दिक्कत होगा, उसमें एंटीन क्रूड बहुत अच्छा काम करते हैं। और दवा कभी भी डॉक्टर की सलाह से ही लेना चाहिए, चाहे आपके नज़दीकी डॉक्टर हो या फिर हमसे भी ले सकते हैं, क्योंकि मेरा ऑनलाइन होम्योपैथिक सेवा का जो चैनल है उस पर नंबर दिया हुआ है।